हेलो फ्रेंड्स, तो आज के न्यू प्रोजेक्ट में हमें चाहिए एक BC557 ट्रांजिस्टर और एक BC547 ट्रांजिस्टर। उसके बाद गाइज एक 10 वोल्ट 220 UF का कैपेसिटर। उसके बाद 25 वोल्ट 1000 UF का कैपेसिटर। उसके बाद गाइज हमें 104 PF का कैपेसिटर चाहिए। उसके बाद गाइज हम लेंगे 470 ओम का रजिस्टर। उसके बाद गाइज हम 100 के वाले 2 रजिस्टर लेंगे। उसके बाद गाइज हम लेंगे एक 1K वाला रजिस्टर। तो यहाँ पर गाइज हमने BC547 को रख लिया और उसकी जो फर्स्ट पिन है उसमें हम गाइज एक वायर सोल्डरिंग कर देंगे। तो हमने थोड़ी ये हार्ड वायर लिया ताकि इसमें पूरा सर्किट ये आसानी से टिक जाए। तो दूसरी तरफ गाइज जो BC557 है उसकी जो बीच वाली पिन है उसमें हमें ये सोल्डरिंग करनी है वायर। तो यहाँ पर देखिए हमने अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है। तो आपको भी गाइज सारी सोल्डरिंग बिल्कुल अच्छे से करनी है। अब गाइज 1K वाला रजिस्टर लेंगे और उसको गाइज BC5 और 7 की बीच वाली पिन में लगाना है। उसके बाद गाइज हमारा जो 104 PF का कैपेसिटर है उसको गाइज 1K रजिस्टर के साथ हम सोल्डरिंग कर देंगे। तो यहाँ पर गाइज इसको हम अच्छे से सोल्डरिंग कर देंगे। और जो इसका दूसरा लेग है गाइज उसको BC557 के पहले पिन में सोल्डरिंग कर देंगे। तो ये भी गाइज हम बिल्कुल अच्छे से करना होगा। तो इसको भी गाइज हमने बिल्कुल अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है। अब गाइज जो इसकी एक्स्ट्रा लेग्स है हम उसको काट देंगे। अब गाइज जो हमारा 470 ओम का रजिस्टर है उसको गाइज 1K के रजिस्टर के साथ हम सोल्डरिंग कर देंगे। तो इसको भी गाइज बिल्कुल अच्छे से सोल्डरिंग करनी है यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर लगा दिया इसको बिल्कुल अच्छे से। उसके बाद गाइज इसकी जो एक्स्ट्रा लेग है रजिस्टर की उसको भी हम काट देंगे यहाँ से। अभी गाइज हम इसमें 220 माइक्रोफैराड वाला कैपेसिटर ले लेंगे और उसकी जो पॉजिटिव साइड है उसको हम कनेक्ट कर देंगे 470 ओम के रजिस्टर के साथ। तो यहाँ पर गाइज हमने इसको अच्छे से कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद गाइज हम लेंगे एक जम्फर वायर और उसको गाइज BC5 और 7 की बीच वाली पिन में कनेक्ट करना है। और उसके बाद गाइज एक 100K वाला रजिस्टर लेना हमको। 100K वाला रजिस्टर गाइज इसमें कैपेसिटर की नेगेटिव पिन में हम सोल्डरिंग कर देंगे। और उसके बाद जो गाइज हमारी जम्फर वायर थी उसको 100K वाले रजिस्टर के साथ सोल्डरिंग कर देंगे। तो बहुत ही सिंपल सर्किट है गाइज, ध्यान से देखना और ये 100% वर्किंग करेगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अब गाइज हम एक 100K वाला रजिस्टर ले लेंगे और इसको गाइज BC557 की 3rd पिन के अंदर सोल्डरिंग कर देंगे। तो यहाँ पर भी गाइज हमने इसको अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है। उसके बाद गाइज हम एक वायर का टुकड़ा ले लेंगे और गाइज 100K वाले रजिस्टर में हम इसको सोल्डरिंग कर देंगे ताकि गाइज थोड़ी वायर बड़ी हो जाए। इसको गाइज यहाँ पर अच्छे से इसको कनेक्ट कर देंगे हम। उसके बाद गाइज यहाँ पर जो इसकी वायर है उसको हम 470 ओम के रजिस्टर के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब गाइस जो हमारा 1000 माइक्रोफैराड वाला कैपेसिटर है
उसकी गाइज पॉजिटिव पिन को हम BC557 की थर्ड पिन में कनेक्ट कर देंगे और गाइज जो नेगेटिव पिन है उसको हम 470 ओम के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब गाइज हम इसमें स्पीकर अटैच कर रहे हैं। जो स्पीकर का नेगेटिव वायर है उसको हम BC5 और 7 की थर्ड पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे। और गाइज जो इसके बाद जो हमारा पॉजिटिव वायर है उसको गाइज हम कनेक्ट करेंगे यहाँ पर। गाइज जो 104 UF वाला, जो 104 PF वाला हमारा जो कैपेसिटर है और जो BC557 की फर्स्ट पिन है, उन दोनों के बीच में हम इसको कनेक्ट कर देंगे। तो इसको गाइज यहाँ पर अच्छे से हम इसको कनेक्ट कर देंगे।